आखिर मालगाड़ी के डिब्बों में से क्यों टपक रहा था खून। दरअसल जब धनबाद के रेलवे स्टेशन पर एक मालगाड़ी रुकती है तो वहां मौजूद कुछ लोग देखते हैं कि मालगाड़ी के एक डिब्बे में से खून टपक रहा है, जिसके बाद वो मालगाड़ी वहां से चली जाती है। लेकिन कुछ लोग उस मालगाड़ी की तस्वीर ले लेते हैं और उन्हीं में से कुछ लोग उस तस्वीर को ट्विटर पर डाल के भारतीय रेलवे को टैग करते हैं। और जब भारतीय रेलवे को इस तस्वीर के बारे में पता चलता है तो पूरा का पूरा आरपीएफ उस मालगाड़ी की तलाश में जुट जाता है। बहुत सारी कोशिशों के बाद आखिरकार वो मालगाड़ी मिल जाती है और जब मालगाड़ी के उस डिब्बे को खोला जाता है तो उस डिब्बे में से खून से लथपथ एक बोरी निकलती है और जब उस बोरी को खोला जाता है तो सभी के होश उड़ जाते हैं। दरअसल उस बोरी में कुत्ते के मांस की स्मगलिंग की जा रही थी।